السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نحمده ونصلي ونسلم على سيدنا ومولانا محمد رسوله النبي الأمين المكين الحنين الكريم الرؤوف الرحيم وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحبه الكرام المتقين المخلصين وجميع الأولياء والصالحين وعلينا معهم أجمعين أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في كلامه العظيم فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون صدق الله مولانا العظيم فقال الله سبحانه وتعالى إلى مقام آخر إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم معزز ناظرین سامعین محترم آپ بخوبی واقف ہیں بزم طلبائے قدیم و محبان شیخ الاسلام بانی جامع نظامیہ جدہ کے زیر اہتمام جو ماہ رمضان المبارک میں سلسلے وار تذکرہ اولیاء کے عنوان سے اللہ رب العالمین کے محبوبین بندوں کی مبارک زندگیوں کے مختصر حالات آپ کے سامنے رکھتے ہوئے آ رہی ہیں. اب چونکہ 21 رمضان المبارک یوم وفات یوم شہادت امیر المومنین خلیفۃ رسول اللہ حضرت سیدنا علی ابن ابی طالب کرم اللہ وجہ الکریم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے وصال پاک کا دن ہے, تو اس نسبت سے 20 اور 21 رمضان کی اس نسبت سے ہم مولا کائنات امیر المومنین سیدنا علی ابن ابی طالب کرم اللہ وجہ الکریم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مبارک زندگی کے کچھ حالات اور آپ کے فضائل اور آپ کے مقام اور آپ کے مرتبے کے تعلق سے کچھ باتیں میں آپ کے گوشے گزار کرتا چلوں. معزز ناظرین سامعین محترم, قرآن مجید کی جس آیت مبارکہ کی میں نے تلاوت کا شرف حاصل کیا جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ انما ولیکم اللہ ورسولہ والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ وہم راکعون, کہ اللہ نے فرمایا بے شک تمہارا مددگار اللہ ہے, ولیکم اللہ ورسولہ تمہارا مددگار رسول بھی ہیں اور وہ بھی ہیں جو ایمان لائے, والذین ولیکم اللہ والذین آمنوا الذین اور وہ لوگ جو ایمان لائے, یقیمون الصلاۃ نمازوں کو قائم کیا اور زکوٰۃ کو عطا فرمایا اور جو ہے جس نے اپنے رکوع کو ادا فرمایا, یعنی ان کے متعلق بھی فرمایا وہ بھی تمہارے مددگار ہیں. اس آیت مبارکہ کی اگر شان نزول کو دیکھا جائے تو ائمہ تفاسیر نے اس آیت مبارکہ کو مولا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فضیلت اور آپ کی شان میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت مبارکہ کو نازل فرمایا. صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین فرماتے ہیں مقام مولا علی المرتضیٰ کے متعلق, ہم صحابہ میں اللہ رب العالمین نے سب سے زیادہ آیات اگر کسی کی شان میں نازل فرمایا ہے وہ مولا کائنات سیدنا علی ابن ابی طالب کی ذات مبارکہ. تو علی المرتضیٰ وہ ہیں جو جن کی شان میں اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں زیادہ آیتوں کو نازل فرمایا. تو کثیر آیات اور بے شمار احادیث آپ کے فضائل و مناقب میں آئے ہیں. آئیے معزز ناظرین سامعین محترم, آپ کا نام نامی حضرت علی ہے, علی آپ کا نام ہے اور آپ کے والد گرامی کا نام حضرت ابو طالب رضی اللہ تعالی عنہ ہے اور آپ کی والدہ ماجدہ کا نام حضرت فاطمہ بنت اسد رضی اللہ تعالی عنہ ہے. آپ کی جو کنیت ہے وہ ابو الحسن ہے, ابو تراب کے نام سے بھی آپ کی کنیت ہے. آئیے معزز ناظرین سامعین محترم, حضرت مولا علی المرتضیٰ صحابی رسول بھی ہیں, خلیفۃ رسول اللہ بھی ہیں اور آقا علیہ السلام نے 10 صحابہ کو ایک مجلس میں جنت کی بشارت عطا فرمائی, ان میں حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات مبارکہ بھی ہے. تو یہ ایک نسبت یہ کہ صحابی ہونا, خلیفۃ رسول اللہ ہونا, عشرہ مبشرہ میں سے ہونا. چوتھی آپ کی جو فضیلت یہ ہے کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے خاص چچا زاد بھائی ہیں اور حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے داماد ہیں اور حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی اہل بیت اطہار میں سے ہیں اور جن کی محبت کو یعنی پنجتن پاک میں حضرت مولا علی المرتضیٰ ہیں, سیدہ کائنات ہیں, حضرت حسنین کریمین ہیں. اقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ ان کی محبت اللہ تبارک و تعالیٰ نے
तमाम अहल ईमान पर वाजिब कर दिया। तो अली की मोहब्बत भी तमाम अहल ईमान पर अल्लाह ने वाजिब कर दिया है। आइए मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन सामईन मोहतरम, आपकी अज़मत व शान ये है, जो एज़ाज़ आपको हासिल हुआ वो आपकी विलादत बसादत खाने काबा के अंदर हुई, यानी मौलाए कायनात की विलादत खाने काबा के अंदर तवल्लुद हुए, जिस वजह से आपको जो है मौलूद काबा भी कहा जाता है। तो आपकी विलादत खाने खुदा में हुई, अल्लाह के घर में हुई, और आपने जब उस विलादत बसादत के बाद आपने आँख नहीं खोला, दूध नहीं पिया। जब हुजूर पाक अलैहिस्सलाम के इजहार एलान नबूवत से 10 साल कबल, यानी उस वक्त हुजूर पाक अलैहिस्सलाम की उम्र मुबारक कम वेश 30 साल थी, उस वक्त हजरत अली बिन मुर्तजा रज़ी अल्लाह तआला इस दुनिया में तशरीफ लाए। और बाज़ाब्ता आपकी कुतुब में, आपकी सीरत में बात मौजूद है, बिल इत्तेफाक लिखा गया अहले सुन्नत की कुतुब में है कि मौला अली बिन मुर्तजा की विलादत खाने काबा के अंदर 13 रजबुल मुरज्जब हुजूर पाक अलैहिस्सलाम के इजहार एलान नबूवत से 10 साल कबल हुई आपकी विलादत बसादत। जब आपने खाने काबा के अंदर तवल्लुद हुए, और एक रिवायत में ये आया कि आपकी वालदा माजिदा फातिमा बिनत असद को जब दर्द ज़ा हुआ, तो दो रिवायत मिलती हैं सीरत में। ये एक रिवायत ये मिलती है कि जब दर्द बढ़ गया उस वक्त जो है आवाज़ आई कि खाने काबा के अंदर दाखिल हो जाओ, और एक रिवायत में यह है कि जब दर्द बढ़ गया, हजरत फातिमा बिनत असद फरमाती हैं कि जब तकलीफ बढ़ गई, मुझे ख्याल ना रहा, जब मैं गुनूदगी के आलम में आई थी, और जिस वक्त मुझे होश आया, अली जब पैदा हो गए थे, मैंने अपने आप को खाने काबा के अंदर पाई। तो अलगर से दो रिवायतों से बात मालूम होती है कि आपको दाखिल किया गया, करवाया गया कि दाखिल हो जाओ अंदर खाने काबा के अंदर। एक रिवायत में आप फरमाए कि मैं अपने आप को जब होश में पाई तो खाने काबा के मैंने अंदर पाई। तो हजरत अली इब्ने अबी तालिब ने पैदा होने के बाद आँख नहीं खोली, दूध नहीं पिया, तो आपकी वालदा माजिदा हजरत फातिमा बिनत असद, आपके वालिद हजरत अबू तालिब, दोनों ये समझा कि शायद ये मेरा नौमौलूद बेटा नाबीना है, आंखें नहीं खोलता, दूध को नौश नहीं फरमाया। जब हुजूर पाक अलैहिस्सलाम हजरत फातिमा बिनत असद हजरत अबू तालिब के साथ अपने इस नौमौलूद बेटे को लेकर जब घर तशरीफ लाई, हुजूर पाक अलैहिस्सलाम का उस वक्त कोई अपना घर नहीं था, हुजूर का जो घर था वो दार अबी तालिब ही रहा, यानी आपके दादा ने जो जिम्मेदारी हजरत अबू तालिब को दे दी थी, उस वक्त से लेकर अकाले सलातुसलाम का निकाह हुआ, वो सारे मामलात जो है ना हजरत अबू तालिब के घर में रहे, हुजूर का कोई अपना घर नहीं था, हुजूर का जो घर था वो दार अबी तालिब था। तो उस वक्त में और दार अबी तालिब वही घर रहा जहाँ से हुजूर पाक अलैहि सलातु सलाम ने इस्लाम की और दीन की दावत का आगाज हजरत अबू तालिब के घर से ही किया गया। तो ये बात बड़ी समझने वाली है कि हजरत अबू तालिब के घर से ही दीन और कलिमे का तालीम का आगाज, दावत दीन का काम वहाँ से शुरू किया गया हो, तो ये कैसे मैंने ये मुमकिन है कि जहाँ से खुद जो है दीन की दावत जिस घर से दी जाए और वहाँ पर कोई महरूम हो ईमान की दावत से, ईमान के दीन के दीन से महरूम हो, ईमान से महरूम हो, तो ये मुमकिन बात नहीं है। तो हज़रत अबू तालिब ने ईमान लाए थे लेकिन आपने अपने ईमान को छुपा के रखा था। ये एक अलग बातें हैं जिस पर हम उस पर आवाम में गुफ्तगू करना नहीं चाहते, बस बात जिंदा आ गई। तो उस वक्त में हज़रत अबू तालिब अपने फर्जंद हजरत मौला अली मुर्तजा को लेकर जब घर तशरीफ लाए, उस वक्त में आका अलैहिस्सलाम दौड़ते हुए आए और अपनी चची जान हजरत फातिमा बिनत असद से फरमाया कि अम्मी जान लाओ मेरे भाई को मेरे गोद में दो। तो उस वक्त जब हजरत फातिमा बिनत असद ने अपनी मुबारक गोद से जब हुजूर पाक अलैहिस्सलाम के यानी दस्त मुबारक में अता फरमाया और आका अलैहिस्सलाम ने हजरत मौला अली मुर्तजा को जब अपनी गोद में लिया, तो उस वक्त अली ने आँख खोल कर सबसे पहले इस दुनिया में आकर हजरत अली ने आँख खोला, तो आका नबी मुकरम सुबरे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक चेहरे अनवर की ज़ियारत फरमाई। ये बात बड़ी ज़हन नशीन है कि अली पैदा खाने खुदा में हुए मगर जो है आँख खोल कर खाने खुदा को नहीं देखा, खाने काबा को नहीं देखा। अली ने आँख खोल कर इस दुनिया में सबसे पहले जिस ज़ात को देखा है वो नबी मुकरम सुबरे दो आलम की ज़ात मुबारक। हुज़ूर ने उस वक्त अपना लुआब निकाल कर मौला अली मुर्तज़ा के मुँह में डाला, तो पहली ग़िज़ा जो मौला अली मुर्तज़ा के बतन के अंदर गई है वो आका अलैहिस्सलाम का लुआब मुबारक था। तो मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन सामईन मोहतरम, हज़रत मौला अली मुर्तज़ा की पूरी परवरिश आका अलैहिस्सलाम के आगोश में हुई, और हुज़ूर अकरम सबर दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब ऐलान नबूवत फरमाया और उसके दूसरे दिन ही हज़रत अली इब्ने अबी तालिब ने ईमान लाए और हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम के साथ आपने नमाज अदा फरमाई। एक रिवायत में है कि अव्वलीन यानी इस्लाम कबूल करने वालों में से हज़रत मौला अली मुर्तज़ा भी हैं, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ बड़ों में, और उस वक्त हज़रत अली इब्ने अबी तालिब की उम्र मुबारक 11 साल थी, और उस वक्त में ख़वातीन में इस्लाम लाने वाले
सबसे पहली खातून बीबी खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा, बच्चों में ईमान लाने वाले 11 साल की उस वक्त उम्र थी, मौला अली के मुर्तज़ा, गुलामों में हज़रत ज़ैद बिन हारिसा, ये जो है ईमान लाने वालों की जो फहरिस्त है। तो हज़रत अली के अपने अबी तालिब अव्वलीन ईमान लाने वालों में से, हुज़ूर ने इधर ऐलान नबूवत फरमाया, इधर हज़रत अली ने इस्लाम कबूल किया और इस वक्त आपने हुज़ूर के साथ पहले दिन से आपने नमाज अदा फरमाई, और जिनकी फजीलत व मनाकिब में हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम के इरशादात मौजूद हैं। फरमाया हुज़ूर ने फरमाया अली का जिक्र इबादत है, और रिवायत में कि सरकार ने फरमाया अली का चेहरा देखना भी इबादत है। जिस तरह रिवायतों में आया कि खाने काबा को देखना इबादत, उसी तरह अली के चेहरे को भी देखना इबादत। हुजूर ने फरमाया अली का जिक्र इबादत है, अली का चेहरा देखना भी इबादत है, और हुजूर ने फरमाया अली मुझसे है, और हुजूर ने फरमाया अली मुझसे है, मैं अली से हूँ फरमाया, और हुजूर ने फरमाया कोई मोमिन अली से बख्श नहीं रखता और कोई मुनाफिक अली से मोहब्बत नहीं कर सकता। हुजूर ने फरमाया मन कुंतु मौला हूँ फहाजा अली जुल मौला हो, जिसका मैं मौला हूँ उसका अली मौला है फरमाया। हुजूर ने अपने हाथों को उठाकर अल्लाह के हुजूर दुआ की, अल्लाह जो अली से मोहब्बत रखे, जो अली को मौला जाने, मौला तू भी उसका मौला बन, और जो अली को मौला ना जाने तू भी उसका मौला ना बन। तो जब आखा ने फरमाया कि मन कुंतु मौला फहाजा अली जुल मौला, जिसका मैं मौला हूँ उसका अली मौला है, उस वक्त उमर बिन खत्ताब ने उठकर मुबारकबादी फरमाई का अली मुबारक हो, आज से आप हमारे और सब मोमिनीन के मौला हो गए। हुज़ूर ने इरशाद फरमाया जिसने अली को गाली दी उसने मुझे गाली दी, और खाली फरमाया अना मदीनतुल इल्म व अलीयुन बाबुहा, मैं इल्म का शहर हूँ, अली उसका दरवाज़ा है फरमाया। अना दारुल हिकमा व अलीयुन बाबुहा, सरकार ने फरमाया मैं हिकमत का घर हूँ, अली उसका दरवाज़ा है। ऐसे बेशुमार अहादीस हज़रत मौला अली मुर्तज़ा के शान में आका अलैहिस्सलाम जिनकी फजीलत व मनाकिब में बयान फरमाई, तो कसीर आयात बेशुमार अहादीस हज़रत मौला अली मुर्तज़ा की शान में आई है। तो लिहाजा हज़रत मौला अली मुर्तज़ा के जो मकाम व मरतबा है, जो आपकी अज़मत व शान है, इससे अंदाज़ा होता है कि इन अहादीस मुबारक से हज़रत अली इब्ने अबी तालिब करमल्लाहु वजहुल करीम का क्या मकाम और क्या मरतबा है। आपकी विलादत खाने काबा के अंदर हुई और आपकी वफात भी, आपकी शहादत भी खाने खुदा में हुई। तो ये अज़मत व शान मौला अली मुर्तज़ा की है, जिसकी विलादत अल्लाह के घर में है और जिसकी शहादत भी अल्लाह के घर में है, जो पैदा भी खुदा के घर में हुआ, शहादत भी हज़रत अली ने खुदा के घर में पाई। आपके जो इरशादात हैं, आपके जो फरमान हैं, जो आपके खुतबात से अखज़ किए गए हैं, हज़रत मौला अली मुर्तज़ा फरमाते हैं कि तंग दिल बुज़दिल बुज़दिली, और आप फरमाते हैं दूर हिर से इंसान से इसका ईमान सल्ब कर लेती है। फरमाया किसी हरीस को अपना मुशीर ना बनाओ, फरमाए हज़रत अली के बिन फरमाया किसी हरीस को अपना मुशीर ना बनाओ, क्योंकि वो तुमसे वुसअत कल्ब और इस्तिग़ना छीन लेगा। फरमाया और आप फरमाते हैं किसी बुज़दिल को अपना मुशीर ना बनाओ, क्योंकि वो तुम्हारे अंदर हिर्स व हवा पैदा कर देगा और तुम्हें जालिम व आमिर बना देगा। और आप फरमाते हैं कि मोहसिन का शुक्र अदा करो और शुक्रगुजार पर एहसान करो, और आप फरमाते हैं इल्म दौलत से बेहतर है, फरमाया आपने, क्योंकि तुम दौलत की हिफाजत करते हो, इल्म तुम्हारी हिफाजत करता है। फरमाया ये आपके इरशादात में फरमाया दौलत खर्च करने से कम और इल्म खर्च करने से बढ़ता है। फरमाया तो ये आपके ऐसे इरशादात और ऐसे आपके फरामीन हैं, जिसको जब हम पढ़ते हैं सुनते हैं तो हमारे अंदर भी एक कैफियत पैदा हो जाती है कि मौला अली मुर्तज़ा ने क्या हमें फरमाया है। तो आज हज़रत मौला अली मुर्तज़ा के यानी 20 रमज़ानुल मुबारक, यानी एक रिवायत में आया है कि 20 रमज़ान वफात आपकी 20 रमज़ानुल मुबारक 40 हिजरी को जामा मस्जिद कूफा में शकी अजली बदबख्त खारजी इब्ने मुलजम खारजी ने आप पर वार किया, और 21 रमज़ानुल मुबारक हज़रत मौला अली मुर्तज़ा की शहादत वाकई हुई। तो ये आपके शहादत और वफात की नस्बत से मुख्तसर से थोड़े फ़ज़ाइल आपके मनाकिब और आपके मकाम व मरतबे को आपके सामने रखा गया। अल्लाह रब्बुल आलमीन की बारगाह में 10 दुआ हूँ परवरदिगार आलम हम सबको मौला अली मुर्तज़ा से सच्ची मोहब्बत करने और आपके बताए हुए तालीमात और आपके तरीक़े पर चलने की हम सबको तौफीक अता फरमाए। जमी सहाबा कराम के आदाब को मलहूज रखने की और उन तमाम सहाबा के अदब करने की हम सबको तौफीक अता फरमाए। वमा अलैना इल्लल बलाग वा आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।